नमस्कार मित्रों, मेरे चैनल हेल्दी योगा बाय मीना कुमारी आनंद में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपको जल नीति कैसे करते हैं ये बताऊंगी। जल नीति करने से जिनका साइनस होता है, जिनकी नाक हमेशा बंद रहती है, सांस लेने में दिक्कत होती है, लंग्स की प्रॉब्लम है, ब्रोंकाइटिस है और आँखों की रोशनी कम है, तो इसको रेगुलर करने से ये ठीक होता है। और जिनको जुखाम रहता है, एक तो जिनकी नाक बंद रहती है उनके लिए बड़ा हेल्दी है ये, और जिनको जुखाम रहता है, खांसी रहती है, गला खराब रहता है, उस सब के लिए, जिनको माइग्रेन पेन है, सिर में दर्द रहता है, उस सब के लिए भी ये जल नीति बहुत अच्छी है। ये गुनगुना पानी लिया है मैंने। इस गुनगुना पानी में थोड़ा सा नमक मिलाना होता है, लेकिन जिनका बीपी हाई रहता है उनको नमक नहीं मिलाना है। अब मैं आपको करके दिखाऊंगी। करके देखने के लिए क्या है, कि सबसे पहले आप सांस लेंगे और सांस छोड़कर देखेंगे कि किस तरह से सांस ज़्यादा आ रही है। हमेशा हमारी एक नाक ज़्यादा चलती है और एक कम चलती है। आधा घंटे का स्पेस होता है। आधा घंटा हमारी लेफ्ट साइड की सांस चलती है और आधा घंटा हमारी राइट साइड की सांस चलती है। ये आपस में चेंज होता रहता है और पूरे दिन में हमारी दोनों सांसें चलती हैं। आधा घंटा के लिए 24 घंटे में किसी भी टाइम चल सकती है। और जिस टाइम ये चलती है दोनों, तो हमारे मुंह से जो भी बात निकलती है वो सत्य हो जाती है, सच होती है। और हम आपस में कहते भी हैं ना कि देख, मैंने तेरे से कहा था ना, सच हो गया ना। तो उस टाइम हमारी दोनों नाक चलती है। और जब हम मंदिर में बैठे हुए होते हैं तब भी हमारी दोनों सांसें चलती हैं। अब मैं आपको करके दिखाऊंगी। सबसे पहले आप सांस लें और सांस छोड़ें। देखें आपकी किस तरफ चल रही थी, उस तरफ आपको लोटे को लगाना है। आप थोड़ा सा मेरे को देख लें और उसके बाद आप करेंगे। मेरी इस साइड की चल रही है तो मैं इस साइड पर लगाऊंगी और हल्का सा गर्दन को मुझे टेढ़ा करना है। ये मैंने लगाया और ये टेढ़ा, मुंह खोल के रखना है। साइड चेंज, लेफ्ट साइड पर मैंडेटरी है जब हो जाए। करने के बाद ये पानी हमारा निकल चुका है, लेकिन थोड़ा सा नाक में रह भी जाता है, तो उसके लिए हमें नाक से पानी निकालना ही है। उसके लिए क्या करेंगे, हम एक साइड की नाक को बंद कर देंगे। बंद करने के बाद हल्का सा दूसरी साइड से दोनों साइड से, हाथ दोनों पीछे। जिनको कफ और कोल्ड रहता है, अधिक कफ और कोल्ड रहता है, तो जब ये पानी निकल रहा था पूरा का पूरा बलगम टाइप का पानी के साथ बाहर आ जाता है और पेशेंट को तुरंत आराम मिल जाता है। आप सबका धन्यवाद।